जी बिस्मिल्लाह, ये एचपी का लैपटॉप है, इलाइट बुक है, 8460P मॉडल नंबर है इसका मदरबोर्ड जो है ना वो वोल्टेज ओवर होने की वजह से ब्लास्ट हो गया हुआ है। तो ये मदरबोर्ड हमने इसका मंगवाया है न्यू में। तो ये मदरबोर्ड जो है ना इसको फिट करेंगे हम मुकम्मल जो है ना ओपन करके। तो ये मदरबोर्ड इसका रिप्लेस करेंगे। तो इसको उसके लिए कंप्लीट जो है ना वो लैपटॉप को ओपन करना पड़ेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इसको लैपटॉप को ओपन कर लेते हैं और फिर ये मदरबोर्ड जो है ना इसके अंदर इंस्टॉल करते हैं। बिस्मिल्लाह, ये बैक से इसके सी कवर और स्क्रू वगैरह ओपन करके तो फिर ये मदरबोर्ड जो है ना इसका बाहर आएगा पुराने वाला। और फिर ये मदरबोर्ड इसका जो है ना हम इंस्टॉल करते हैं। तो चलें स्टार्ट करते हैं इसको।